माँ की ममता और पापा की छांव से बढ़कर कुछ नहीं होता। माँ बाप की दुआएं वो शक्ति हैं जो हर मुश्किल से बाहर निकाल सकती हैं। जिसके पास माता पिता का आशीर्वाद है वो दुनिया का सबसे अमीर इंसान है। माँ के बिना जीवन अधूरा है और पिता के बिना सुरक्षा अधूरी। माँ की ममता और पिता का संघर्ष हमारी सबसे बड़ी ताकत है। पिता की मेहनत और माँ की प्रार्थनाओं से ही जीवन में सफलता मिलती है। माँ बाप की सेवा ही सच्ची भक्ति और सबसे बड़ा धर्म है। अगर जीवन में आगे बढ़ना है तो माता पिता की बातों को समझना और मानना सीखो। माँ का प्यार और पिता का स्नेह, यही इस दुनिया की सबसे अनमोल दौलत है। जब भी लगे कि दुनिया में कोई साथ नहीं है तो माँ बाप को याद करना, उनकी दुआएं हमेशा साथ